अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? सबका ठीक ठाक है गाइस। तो आज का काम हमारा जो हो रहा है अपना, वो डीप फ्रीज़र है। तो डीप फ्रीज़र को दाऊद कर रहा है ठीक। तो अब उसका क्या फॉल्ट है मुझे नहीं पता, मैं कल को शॉप पे टाइम से चला गया था, तो दाऊद इधर शॉप पे था, तो दाऊद से पूछते हैं कि इसका क्या काम है और क्या उसने किया है और क्या नहीं, ये उससे पूछते हैं। फ्रीज़र काफ़ी पुराना है तो कंडीशन उसकी माड़ी है, लेकिन ये है कि हो जाएगा। मैकेनिक है अल्हम्दुलिल्लाह, काम हमारा बनता है, फ़र्ज़ है कि हम उस काम को ठीक करें, पुराने को अच्छा करें। और आजकल हालात भी बड़े ख़राब है कि बड़ा मुश्किल हो गया है लोगों के लिए ख़रीदना। अब 1,05,000 का जो डीप फ्रीज़र है तो गरीब बंदे के लिए बड़ा मुश्किल है ख़रीदना। तो चले मिलते हैं दोस्त से, देखते हैं क्या इसने किया क्या नहीं। मैं आपकी बात करता हूँ दोस्त के साथ, तो देखते हैं दोस्त क्या कर रहा है, किस तरह का काम कर रहा है। वीडियो के साथ जुड़े रहे। हाँ जी दाऊद भाई, की हो रहा है दाऊद भाई? कंप्रेसर खराब था इसका, कंप्रेसर हो रहा है इसका ठीक जी। दाऊद भाई फ्रीज़र कंप्रेसर खराब था, कंप्रेसर ले आया 1/4 का जी, 1/4 का डन था आपका कंप्रेसर लगा रहा है। तो अभी ये गर्मी बहुत है क्योंकि ऊपर से शटर जो है हमारे वो उतर गए हुए हैं, वो सरकारी है। अब पाकिस्तान में आपको पता है ये ऑपरेशन चल रहे हैं, उसकी वजह से धूप बहुत है, ऊपर का कोई इंतज़ाम करेंगे। ये बैदुल्ला हमारा शिगिर्द जी, ये चेक करें जी, काम कर रहा है अभी, चार्जिंग वायर लगा रहा है, कंप्लीट करेगा उसके बाद देखते हैं, अल्लाह खैर करे ये चला के तो कामयाब होता है। हालात तो फ्रीज़र के बहुत माड़े हैं, लेकिन गरीब बंदे का साथ भी हमने करना